Hello student, welcome to Senior KG class. Today's our subject is English. In our previous video मैंने आपको चैप्टर नंबर 5 साउंड ऑफ CK, BA एंड TR का यूज़ करके वर्ड्स कुछ मैंने रीड करके आपको बताए थे। आई होप आपने अपने नोटबुक में उसे लिखा होगा और लर्न किया होगा, और साथ में उसका एक्सरसाइज भी मैंने आपको करवाया था। आई होप आपने अपने टेक्स्ट बुक में उसे कंप्लीट किया होगा। ओके, इन अवर टुडेज क्लास में आपको चैप्टर नंबर 6 साउंड ऑफ BL एंड CR सिखाऊंगी, यानी BL और CR का यूज़ करके हम वर्ड को कैसे बोल सकते हैं ये आपको मैं बताऊंगी। ओके, इन अवर फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे रीड एंड स्पीक लाउडली, यानी यहाँ पे पिक्चर्स दिए हुए हैं और उसके नीचे कुछ स्पेलिंग है, उसे हमें पढ़ना है। सो लेट्स स्टार्ट अवर क्लास। मैं आपको एक एक करके बताती जाऊंगी, आपको मेरे पीछे पीछे रिपीट करना है। ओके, फर्स्ट है हमारा ब्लेड। ब्लेड की स्पेलिंग BLADE, ब्लेड, BLADE, ब्लेड। नेक्स्ट है ब्लैक, BLACK, ब्लैक, BLACK, ब्लैक। नेक्स्ट है ब्लैंकेट, BLANKET, ब्लैंकेट, BLANKET, ब्लैंकेट। नेक्स्ट है ब्लड। ब्लड की स्पेलिंग BLOOD, ब्लड, BLOOD, ब्लड। नेक्स्ट है ब्लॉक। ब्लॉक की स्पेलिंग BLOCK, ब्लॉक, BLOCK, ब्लॉक। नेक्स्ट है ब्लू। ब्लू की स्पेलिंग BLUE, ब्लू, BLUE, ब्लू। नेक्स्ट है क्रो। क्रो की स्पेलिंग CROW, क्रो, CROW, क्रो। नेक्स्ट है क्राउन, CROWN, क्राउन, CROWN, क्राउन। नेक्स्ट है क्रोकोडाइल। क्रोकोडाइल की स्पेलिंग CROCODILE, क्रोकोडाइल। वंस अगेन CROCODILE, क्रोकोडाइल। नेक्स्ट है क्रैक। क्रैक मतलब टूट जाना। क्रैक की स्पेलिंग CRACK, क्रैक। वंस अगेन CRACK, क्रैक। नेक्स्ट है क्रोप, CROP, क्रोप, CROP, क्रोप। नेक्स्ट है क्राइम। क्राइम की स्पेलिंग CRYING, क्राइम, CRYING, क्राइम। यहाँ पे कुछ और भी वर्ड्स दिए हुए हैं, उसे भी पढ़ेंगे। सम मोर वर्ड ऑफ द साउंड ऑफ BL एंड CR। फर्स्ट है ब्लॉक्स, BLOCKS, ब्लॉक्स, BLOCKS, ब्लॉक्स। नेक्स्ट है ब्लाइंड। ब्लाइंड मीन्स किसी भी पर्सन को दिखाई ना दे, उसे हम ब्लाइंड कहते हैं, BLIND, ब्लाइंड, BLIND, ब्लाइंड। नेक्स्ट है ब्लेम। ब्लेम मतलब किसी पे दूसरे व्यक्ति पर आरोप लगाना। ब्लेम की स्पेलिंग BLAME, ब्लेम, BLAME, ब्लेम। नेक्स्ट है ब्लाउज, BLOUSE, ब्लाउज, BLOUSE, ब्लाउज। ब्लेस। ब्लेस मतलब किसी भी व्यक्ति को आशीर्वाद करना, तो BLESS, ब्लेस, BLESS, ब्लेस। नेक्स्ट है ब्लशर, BLUSHER, ब्लशर, BLUSHER, ब्लशर। नेक्स्ट है क्राइम। क्राइम मतलब कोई भी, यानी गंदा काम, जैसे कि चोरी हो या फिर उससे भी है ना जुड़े कुछ और काम हो, तो उसे हम क्राइम कहते हैं। ओके, अपराध।
क्राइम की स्पेलिंग है CRIME, क्राइम, CRIME, क्राइम, क्राई, CRY, क्राई, CRY, क्राई, क्रैब, CRAB, क्रैब, CRAB, क्रैब। नेक्स्ट है क्रैश, CRAX, क्रैश, CRAX, क्रैश। नेक्स्ट है क्रिकेट, क्रिकेट है, क्रिकेट क्या है? क्रिकेट एक प्ले है। ओके, क्रिकेट की स्पेलिंग CRICKET, क्रिकेट, CRICKET, क्रिकेट। नेक्स्ट क्रेयॉन, क्रेयॉन्स मीन्स कलर, कलर, क्रेयॉन्स की स्पेलिंग CRAYON, क्रेयॉन, CRAYON, क्रेयॉन। ओके, सो ये आपका BR और CR का यूज़ करके कुछ वर्ड्स हो गए जिसे आपको अपने नोटबुक में एज यूजुअल लिखना है और लर्न करना है। ओके ओके स्टूडेंट, ये आपका चैप्टर नंबर 6 साउंड ऑफ BN एंड CR का एक्सरसाइज है। ओके, इसे मैं आपको करके सॉल्व करके दिखाऊंगी, आपको भी अपने टेक्स्ट बुक में कंप्लीट करना है। फर्स्ट क्वेश्चन है राइट द मिसिंग लेटर एंड कंप्लीट द वर्ड। ओके, यानी यहाँ पे ब्लैंक्स दिए हुए हैं, कुछ लेटर मिस कर दिया है, उसे आपको लिख के वर्ड को कंप्लीट करना है। ओके, फर्स्ट है हमारा ब्लॉक, क्या है? ब्लॉक, ब्लॉक की स्पेलिंग BLOCKS, ब्लॉक, BLOCKS, ब्लॉक। नेक्स्ट है ब्लाउज, ब्लाउज की स्पेलिंग BLOUSE, ब्लाउज, BLOUSE, ब्लाउज। नेक्स्ट है ब्लाइंड, BLIND, ब्लाइंड, once again BLIND, ब्लाइंड। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है रीराइट जंबल्ड लेटर टू मेक वर्ड, यानी यहाँ पे वर्ड्स को वापस इधर उधर कर दिया है, आपको पिक्चर को आइडेंटिफाई करके करेक्ट स्पेलिंग यहाँ पे लिखना है। ओके, सो फर्स्ट जो है ना हमारा पिक्चर है क्रिकेट, क्रिकेट की स्पेलिंग CRICKET, क्रिकेट, CRICKET, क्रिकेट। नेक्स्ट है ब्लैंकेट, ब्लैंकेट की स्पेलिंग BLANKET, ब्लैंकेट, once again BLANKET, ब्लैंकेट। नेक्स्ट है हमारा ब्लड, ब्लड की स्पेलिंग BLOOD, ब्लड, BLOOD, ब्लड। नेक्स्ट है हमारा क्रो, CROW, क्रो, CROW, क्रो। नेक्स्ट है हमारा क्रॉक्स, CROPS, क्रॉक्स, CROPS, क्रॉक्स। नेक्स्ट है ब्लू, BLUE, ब्लू, BLUE, ब्लू। नेक्स्ट है क्राउन, CROWN, क्राउन, CROWN, क्राउन। नेक्स्ट है हमारा क्रैक, क्रैक की स्पेलिंग CRACK,
K, crack, C-R-A-C-K, crack. ओके, ये थे आपके जंबल वर्ड्स. ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है राइट CR और BL फॉर द साउंड बिगनिंग ईच ऑफ दिस वर्ड. ओके, यानी यहाँ पे हमको बेसिक लेटर दिए हैं, उसमें आपको CR और BL लिखना है. ओके, सो लेट्स स्टार्ट. फर्स्ट है CROPS, crops. CROPS, crops. नेक्स्ट है blood. BLOOD, blood. BLOOD, blood. नेक्स्ट है blush. BLUSH, blush. BLUSH, blush. नेक्स्ट है blouse. blouse की स्पेलिंग BLOUSE, blouse. BLOUSE, blouse. नेक्स्ट है block. BLOCKE, block. BLOCKE, block. नेक्स्ट है blame. BLAME, blame. BLAME, blame. नेक्स्ट है crow. CROW, crow. CROW, crow. नेक्स्ट है crack. CRACK, crack. CRACK, crack. नेक्स्ट है crash. CRASH, crash. CRASH, crash. ओके स्टूडेंट, ये थे आपका एक्सरसाइज चैप्टर नंबर 6 का. ओके, आपको वर्ड्स चैप्टर नंबर 6 के वर्ड्स नोटबुक में लिखने हैं और लर्न करने हैं, और ये एक्सरसाइज आपको अपने टेक्स्ट बुक में कंप्लीट करना है. ओके, इट इज इनफ फॉर टुडे. वी विल मीट इन अवर नेक्स्ट क्लास विथ न्यू टॉपिक. बाय.